मैं बिल्कुल भी चल भी नहीं पाती थी, बिल्कुल पैर मतलब ऐसे पड़ता भी नहीं था। तो मैंने डॉक्टर पंकज चौधरी को दिखाया। ये मेरा थर्ड सेशन है, तो मुझे काफ़ी रिलीफ है। मैं अब आराम से ऐसे वॉक कर लेती हूँ। अभी आपको 2 सेशन के बाद में कैसा लगा? सर काफ़ी बेटर है पहले से। बेटर है। फर्स्ट में क्या क्या दिक्कत आ रही थी? फर्स्ट में मतलब मैं बिल्कुल चल भी नहीं पा रही थी और पैर बिल्कुल ऐसे पड़ते नहीं थे। मतलब मैं बस थोड़ा सा इस पे प्रेशर देती थी और फिर आगे चलती थी। अब क्या दिक्कत आ रही है? अभी मेरे पैरों में बस ऐसे बैठ के उठती हूँ या खड़े खड़े भी ऐसे चमक सी चढ़ती है, दर्द होता है फिर। और बाकी वैसे तो ठीक है, बस ये है कि मैं खड़ी ज्यादा देर रहती हूँ तो दर्द होने लगता है। एक अलाइनमेंट करते हैं आज आपका थर्ड सेशन, उसके बाद अपन देखते हैं कितना परसेंटेज बेटर लग रहा है अभी। सर 50 से ज्यादा, 50 से ऊपर बेटर है। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ब्रीथ आउट, ब्रीथ आउट, यस, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन, फ्री लूज करेंगे, लूज, खोलेंगे, बाहर खोलेंगे, सांस लेंगे, बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे, बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे, छोड़ेंगे, बिल्कुल ढीला, सांस लेंगे, बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बिल्कुल फ्री, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, खड़े हुए, टेढ़ापन कम हो गया है ना। इधर आ जाओ, मेरे हाथ के ऊपर हाथ लगाओ, कोने चिपकाएंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बिल्कुल नहीं, अभी सर्जरी के बारे में तो नहीं सोच रहे हो ना? सांस ले, बिल्कुल फ्री, रिलैक्स, सांस ले, छोड़े, सांस ले, छोड़े, मेरा नाम कविता है और मैं जयपुर में जगतपुरा में रहती हूँ। मेरे बैक में बहुत ज़्यादा सीवियर पेन था। मैं बिल्कुल भी चल भी नहीं पाती थी, बिल्कुल पैर मतलब ऐसे पड़ता भी नहीं था। तो मैंने डॉक्टर पंकज चौधरी को दिखाया। ये मेरा थर्ड सेशन है, तो मुझे काफ़ी रिलीफ है। मैं अब आराम से ऐसे वॉक कर लेती हूँ और आराम से रूटीन का काम भी कर रही हूँ, काफ़ी बेटर है। तो मैं सबको सजेस्ट करना चाहूँगी कि एक बार आप इनसे कंसल्ट कर सकते हैं, डॉक्टर पंकज चौधरी से।